हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है हमारे छोटे से वीडियो में। कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मैं भी अच्छा हूं, लेकिन आप देख सकते हैं जैसे मैंने स्वेटर पहन रखा है। आज हमारे यहाँ सुबह से बहुत ज़्यादा ठंड है। आप भी कहाँ से दोस्तों जरूर बताना कमेंट में आपके यहाँ कैसा ठंड है, लेकिन मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा ठंड है यहाँ पे। दोस्तों जैसे कि आपने थंबनेल देख के तो समझ ही गया होगा कि आज खाने में क्या है। जी हाँ, वही है, ये छोटा कवई, जो कि बिहार में बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। ये कवई का बच्चा है, छोटा सा स्मॉल फिश। तो दोस्तों इसको हम खाना स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, क्योंकि वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों।
दोस्तों खाना बहुत ही टेस्टी था और खाने में बहुत मज़ा आया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। और दोस्तों मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।